बच्चों हम आगे पढ़ते हैं। धवल, दादाजी ये वृक्ष पर्यावरण को शुद्ध कैसे बनाते हैं? दादाजी इसका उत्तर देते हुए कहते हैं, तुमने ठीक प्रश्न किया। हम अपनी सांस से कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। तो बच्चों हम अपनी सांस से कौन सा वायु छोड़ते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड, जो हानिकारक है। हानिकारक है मतलब घातक है। पर ये वृक्ष कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं और उसके बदले में हमें ऑक्सीजन देते हैं। बच्चों जो हानिकारक वायु हम छोड़ते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, वह वृक्ष ग्रहण करते हैं और उसके बदले में पेड़ हमें ऑक्सीजन प्रदान करते हैं। मतलब ऑक्सीजन हमें प्रदान करते हैं मतलब देते हैं। इस प्रकार ये प्रकृति में वायु का संतुलन बनाए रखते हैं। जहाँ पेड़ कम होते हैं वहाँ ऑक्सीजन कम होती है और हमें सांस लेने में कठिनाई होती है। तो जो देखो बच्चों, दादाजी ने पेड़ों का महत्व बताते हुए कहा है कि जहाँ पे पेड़ कम होते हैं वहाँ पे ऑक्सीजन कम होता है और ऐसी जगह पर अगर हम ठहरेंगे तो हमें सांस लेने में भी तकलीफ होती है। तो इस प्रकार पेड़ों का यहाँ पे हमें महत्व बताया गया है। अभी आगे देखो, गरिमा कहती है, अब समझ में आया कि वृक्ष हमारे और अन्य जीव जंतुओं के लिए अत्यंत उपयोगी है। तो बच्चों इस धरती पर जो भी जीव जंतु है, सजीव, जो भी सजीव जीव जंतु है, चाहे पशु पक्षी जानवर मनुष्य प्राणी, ये सभी क्या है? सजीव है। तो इनको जीने के लिए ऑक्सीजन की बहुत आवश्यकता है। और जो वे अपने सांस के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, जो हानिकारक रहता है, तो वह ये पेड़ ग्रहण करते हैं और पेड़ हमें ऑक्सीजन प्रदान करते हैं। तो इस प्रकार पेड़ हमारे लिए बहुत ही उपयोगी है। केवल हमारे लिए ही नहीं, तो जो भी धरती के जीव जंतु है सबके लिए बड़े ही उपयोगी है। दादाजी कहते हैं, एक बात और समझो कि वृक्ष होंगे तो वर्षा भी खूब होगी, जंगल में मंगल हो जाएगा। तो बच्चों दादाजी ने क्या कहा कि वृक्ष अगर रहते हैं तो बहुत वर्षा आती है। वर्षा यानी क्या? बारिश। जितने वृक्ष रहेंगे उतनी ही बारिश ज़्यादा रहेगी और जहाँ पे बारिश ज़्यादा रहती है वहाँ का वातावरण कैसा रहता है? खुशहाल, क्योंकि वहाँ के सभी प्राणी पशु पक्षी मनुष्य सब खुशहाल जिंदगी जीते हैं। तो इस प्रकार इस पाठ से हमने क्या सीखा बच्चों? तो इस पाठ से हमें यही सीख मिलती है कि हमें पशु पक्षियों के प्रति सहानुभूति रखनी चाहिए और पेड़ उगाने चाहिए, क्योंकि पेड़ हमारे लिए बहुत ही उपयोगी है। पेड़ों की रक्षा करनी चाहिए। तो इस प्रकार इस पाठ से हमें बहुत कुछ सीखने को मिला। ठीक है बच्चों।